أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم। मोहतरम नाज़रीन, हम आप अहबाब को अपने चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। आज हम इंशाअल्लाह सीखेंगे खांसी से निजात की दुआ। जो शख्स नमाज असर या किसी भी नमाज के बाद ये दुआ पढ़ेगा, इंशाअल्लाह ताला उसे सारी जिंदगी खांसी से निजात मिलेगी। या काफी या शाफी या काफी या शाफी सलाम कौलन मिर रब्बिर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल बरसी वल जुनूनि वल जुज़ामी व मिन सय्यिल अस्क़ाम। या काफी या शाफी या काफी या शाफी सलामु कौलन मिर रब्बिर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल बरसी वल जुनूनि वल जुज़ामी व